हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति राजपूत आप लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल वैदिक स्पीक में, जहाँ आपको डेली इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग जानकारी मिलती है। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी करें, ताकि आपको डेली इस तरह की वीडियोस देखने को मिलती रहे। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे आई नाम से शुरू होने वाले लोगों के व्यक्तित्व के बारे में। आई नाम वाले लोगों की शारीरिक संरचना। आई नाम वाले चेहरे से काफी खूबसूरत और आकर्षक होते हैं। ये दिखने में काफी सेक्सी होते हैं और काफी रोमांटिक नेचर के भी होते हैं, लेकिन प्यार पाने की चाहत इनके अंदर ही बसी रह जाती है। आई नाम वाले लोगों का स्वभाव। आई नाम से शुरू होने वाले लोग काफी भावुक होते हैं और अक्सर लोगों के आकर्षण का केंद्र बनते। ये लोग अपनी बात से पलटने में भी काफी माहिर होते हैं और इन्हें इस बात का कोई होश नहीं रहता कि ये सही का साथ दे रहे हैं या गलत का। इस तरह के लोग किसी को भी आसानी से आकर्षित करने की क्षमता रखते हैं, लेकिन इनके हाथ से सब कुछ फिसलने में देर भी नहीं लगती। हर काम को सोच समझकर करने की आदत इनकी विशेषता है। आई नाम वाले प्यार में कैसे होते हैं? ऐसे लोग दिमाग से नहीं दिल से सोचते हैं। बेहद भावुक होने और सिर्फ दिल की सुनने के कारण इन्हें आसानी से मूर्ख बनाया जा सकता है। हालांकि इनका प्यार सच्चा होता है। अपनी भावुकता के चलते इन्हें अक्सर नुकसान उठाना पड़ता है। ये प्यार के भूखे होते हैं और दूसरों से हमेशा अपनेपन और प्यार की उम्मीद करते हैं। आई नाम वाले लोगों का करियर। ऐसे लोग कड़ी मेहनत करने वाले होते हैं। जिनके नाम का पहला अक्षर आई से होता है, इन्हें आलस्य से नफरत होती है। वे सदैव चुप रहते हैं और चाहते हैं कि सभी इन्हीं की तरह आलस्य का त्याग करें। घर परिवार के सदस्यों को भी ये सलाह देते हैं कि कार्य में देरी नहीं करनी चाहिए।